तो दर्द बनने लगा, पता नहीं अच्छा अच्छा, सुनपन भी आता है या बस दर्द ही बनता है? नहीं, सुन हो जाता है यहाँ से लेके कुछ उंगलियों में होता है, पूरे हाथ में होता है? यहाँ से यहाँ तक ही बस। अच्छा अच्छा, सिर में दर्द कुछ ऐसा हो जाए, वजन उठा लेगा ऐसा हो जाए अच्छा कुछ नहीं उठाया हो। अच्छा, ये इस पैर में आपके यहाँ से होते आ रहा है? हाँ, ये यहाँ से होता है, यहाँ से होता है? हाँ, यहाँ से ये हाँ हाँ, ये नीचे तक जा रहा होगा ना? चलिए चलिए ठीक है, कहाँ तक आ रहा है? बस ये ऊपर वाले चाहे इससे ज्यादा जो आज ही झुकवा देंगे मैंने इधर। और उठाइए, जहां तक दर्द आ रहा है मुझे बता देना, सीधी लेटो, बताओ दर्द आने लगा? बस ये दर्द ठीक है, नीचे करिए। ये बड़ा है ये छोटा है, ठीक है? और इसी पैर पर इनके प्रॉब्लम है। हाँ ठीक, बिल्कुल रिलैक्स हो जाना, शरीर को ढीला छोड़ो, सांस लेके छोड़िए। ढीला रखो, आपने टाइट कर रखा, ढीला रखो। ढीला रखो बिल्कुल शरीर को। सांस लेके छोड़िए, बस शरीर ढीला रखिए, सांस लेके छोड़िए, बस सांस लेके छोड़िए, बस अब मत लेना सांस। डॉक्टर फोन कर लो। है ना? सांस लेके छोड़िए, बस शरीर ढीला रखिए, सांस लेके छोड़िए, बस बस ढीले रखो, बस ढीले रखो, ढीला रखो, बस ढीला रखो, बस सीधी देखो सामने, शरीर को ढीला रखो, बस ढीला रखना शरीर को, है ना? बस अब थोड़ा आप झुक के दिखाओ, अभी करा था, करो और करो, और जाओ नीचे, और जाओ नीचे, शाबाश वेरी गुड, और जाओ और जाओ।